दर्शक बंधु जियो टीवी सेटअप बॉक्स यही सेटअप बॉक्स टी आप जिते जियो एयर फाइबर नहीं कि जियो रो फाइबर नहीं से समय आपको ये फ्री मिलती एवं टीवी चैनल गुड़िक देखिपुंट आप फ्री रे यूट्यूब नेटफ्लिक्स एवं जहाँ अकॉर्डिंग टू योर सब्सक्रिप्शन अच्छी जमीती कि आपणकर स्टार है किसी सब्सक्रिप्शन आपको इनबिल्ट मिलूँ आप जियो आप लॉगिन करके देखिपारे आप जियो फाइबर रे कौन अच्छी ऑफर एवं कौन अच्छी सब्सक्रिप्शन सो जदि आप सेटअप कर जियो टीवी सेटअप कर अनेक लोक जियो टीवी सेटअप करने समय किसी डिफिकल्टी फेस करुँच लाइक साउंड केमिति आसीबो पिक्चर केमिति कॉन्फ़िगर करेंगे केमिति लॉगिन करेंगे केमिति यूट्यूब देखिए एक्सेट्रा एक्सेट्रा केमिति आपन जियो फाइबर सहित वाईफाई सहित को कनेक्ट करेंगे किंबा लैन केबल कनेक्ट करेंगे अनेक जिनिस अनेक सेटअप प्रोसेस अच्छी जहाँकि लोक मान मन में कन्फ्यूजन सृष्टि करे एवं से मैंने हुए तो कौटी ना कौटी भूल कर दियंती जहाँद्वारा कि ताकर सेटअप प्रोसेस टी कंप्लीट हो पारे ना एवं जियो पीसी से व्यवहार करि पारंती नहीं केवल जियो फाइबर बा वाईफाई ही व्यवहार करते। सो आज वीडियो रे यार डिटेल्स मुझे आपन सहित शेयर करी जमीती कि जदि आप मॉनिटर रे चलाउछंती ताले मॉनिटर रे इनबिल्ट साउंड नाही अनेक मॉनिटर रे तो आप केमिति जियो टीवी रो जो सेटअप बॉक्स अच्छी से केमिति आप साउंड आउटपुट नहीं पारे से विषय में आम जाना। सो से वीडियो को आरंभ शेष पर्यटन देखिए बिल्कुल नॉलेजफुल हाँपाई जाऊँगी वीडियो आप इजिली देखिपारे देखो लाइव टीवी अच्छी नेटफ्लिक्स अच्छी यूट्यूब अच्छी एवं सोनी लिव अच्छी सोनी लिव मोस्टली ये फ्री आसुच्छी जियो हॉटस्टार जहाँ भी आप ऑफर वाइज थी आप से ऑफर वाइज या व्यवहार करेंगे व्यवहार करने आप जियो सपोज जियो हॉटस्टार यूज करने चाहते जियो हॉटस्टार से आप क्लिक कर आप फ्री रे अच्छी फ्री रे चलो जदि आप एक्सट्रा सब्सक्रिप्शन नहीं आप लॉगिन करने पड़ो लॉगिन कले आप जहाँ भी आप फ्री सब्सक्रिप्शन थी जो चैनल गुड़िक आसवर थी सब आसो से भाई आप यूट्यूब जदि यूज कर यूट्यूब रे आप इजिली गेस्ट लॉगिन करें ना अकाउंट मीन्स आप जीमेल अकाउंट लॉगिन करके व्यवहार करें। सो बहुत गुड़ाए जिनस आपको निश्चित आप सहित शेयर करेंगे जमीती कि आप केमिति रिमोट सहित पेयरिंग करेंगे रिमोट केमिति व्यवहार करेंगे एवं आपंकर साउंड फैक्टर है एवं आपंकर पिक्चर को आप केमिति मॉनिटर को आपंकर जियो टीवी सेटअप बॉक्स सहित कनेक्ट करेंगे एक्सेट्रा एक्सेट्रा सब जिनस जाना ये वीडियो। सो वीडियो को आरंभ शेष पर्यटन देखा अनुरोध जदि चैनल नुआ अच्छे चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो भल लगे लाइक करें अन्य सहित शेयर करदे। सो प्रथम आम अनबॉक्सिंग करवा जियो सेटअप बॉक्स जियो सेटअप बॉक्स से कौन कौन अच्छी देखा। सो दिस इज द सेटअप बॉक्स यह हूँ सेटअप बॉक्स जियो जार पछपटे आपण HDMI केबल पॉइंट RJ45 कनेक्टर पॉइंट देन USB दुईटी USB दी USB 2.0 एंड जोटा ब्लू कलर अच्छी सेटा USB 3.0 देन पावर सोर्स ये आप पावर सोर्स कनेक्ट हवा देन देखिए कौन रही ओपनिंग द बॉक्स एठी गोटे HDMI केबल दी। सो दिस HDMI केबल रे आपण मॉनिटर सहित सेटअप बॉक्स को कनेक्ट करें देन दिस इज द पावर अडाप्टर जियो सेटअप बॉक्स रो पावर अडाप्टर जार कॉन्फ़िगरेशन होची आमे देखि नबा एक्चुअली 12 वोल्ट 1.5 एम्पियर इन फ्यूचर जदि आपण केते आवश्यक पड़े आपण या को परचेज करि परिबे मन रखि तांतो 12 वोल्ट 1.5 एम्पियर रो चार्जर बा पावर अडाप्टर देन द रिमोट कंट्रोल नेटफ्लिक्स वगैरह अच्छी हॉटस्टार यूट्यूब सब अच्छी एथरे। सो आम कनेक्ट करके देखा कौन हो देन वन मोर थिंग इज देयर आ गोटे जिनस अच्छी दैट इज RJ45 कनेक्टर ठीक अच्छे। सो दीज आर द थिंग्स इनसाइड द जियो सेटअप बॉक्स। सो आम एबे कनेक्ट करवा स्टेप बाय स्टेप देखो वीडियो टी आरंभ शेष पर्यटन देखिए जदि आप जियो सेटअप बॉक्स किनी जियो रो एयर फाइबर हो किंबा खाली फाइबर हो आप नहीं ता सहित आप OTT प्लेटफॉर्म सब्सक्रिप्शन नहीं मीन्स जदि आप जियो एयर फाइबर नौ 599 रुपीज जहाँ आपको बिल आसी 702 रुपीज से आपन को बाय डिफॉल्ट OTT प्लेटफॉर्म सब मिल जाऊँगी बट जियो फाइबर रे
आपनकर एटा ऑप्शनल अछि आपण ओटीटी चाहिए चूज करि परिबे अदरवाइज 399 पैक मध्ये सेतिर अवेलेबल अछि सो देयर आर टू डिफरेंट प्लान्स इन Jio Air Fiber then one more thing is Jio Fiber जदि फाइबर ऑप्टिक्स केबल आपन के एरिया रे अछि देन यू विल गेट द Jio Fiber अदरवाइज आपन को Jio Air Fiber दिया जिवो जेउतरे आपनकर 702 पर मंथ आपनकर बिलिंग हबो देन सेतरे आपण टीवी चले परिबे जेउतरे 1000 GB 30 Mbps रे दिया जाउछि सो मोर तो 1000 GB सरू नाही 500 GB भी सरू नाही बट आपण केस रे कोन रही छै आपण निश्चित कमेंट करी जानबे सो लेट्स गो फॉर द सेटअप प्रोसेस द कॉन्फ़िगरेशन प्रोसेस द टीवी केमिति चलिबो हमें देखिबा सो लेट्स गो फॉर इट सो एबे कोन करबा हमें रिमोट रे बैटरी टी पके दबा एक्चुअली सो देखंतु एटा होची प्लस दिस इज माइनस साइड यह प्लस या माइनस ए होय बैटरी आपण पदेबे देन कवर टी दे दियंतु बैटरी काम सरी गला नेक्स्ट गो टू द मॉनिटर पावर अडाप्टर टी आपनकर पावर सोर्स रे प्लग कर दियंतु देन अनदर साइड टी आपनकर सेटअप बॉक्स रे प्लग इन कर दियंतु देखिबे एटी ग्रीन लाइट गोटे ब्लिंक हबो देन नेक्स्ट स्टेप फॉलो करंतु नेक्स्ट RJ45 रो वन साइड आपनकर JioFi राउटर जो अछि राउटर रे आपन कनेक्ट करिवे दिस इज द वाईफाई राउटर एक्चुअल Jio रो आपन पीसी रे जाइथिबो पीसी कति गोटे कनेक्शन जाइथिबो देन आपनकर एठी कनेक्शन और नै परिवे टोटल 4 आउटपुट अछि गोटे इनपुट अछि सो चारोटी आपन बिना स्विच रे मध्य चारोटी पीसी किबा चारोटी डिवाइस जेउथरे आपनकर RJ45 कनेक्टर लागुथो आपन व्यवहार करि परिवे सो दिस इज द कनेक्टर RJ45 हमें कनेक्ट कर देले देन अदर एंड टी हमें कनेक्ट करिबा Jio रो सेटअप बॉक्स रे वर्तमान हमर सेटअप बॉक्स रे RJ45 रो अदर साइड टी कनेक्ट ही छि देन हमर कनेक्ट हबो एबे HDMI केबल एबे HDMI केबल टी मध्ये कनेक्ट ही छि देखंतु HDMI केबल RJ45 पावर सोर्स तीनोटी जाको जिंस हमर कनेक्ट ही छि देन हम देखिबा नेक्स्ट कोन आसु छि टीवी रे मॉनिटर रे सॉरी सो मॉनिटर रे ए भली डिस्प्ले आपन को हबो प्रथम थर पय कनेक्ट योर रिमोट आपन को रिमोट कनेक्ट करंतु इंसर्ट 2 AAA बैटरी तीनटा सॉरी दुईटी AAA बैटरी आपन को इंसर्ट करिया पे पड़ियो हमर रिमोट रे जहा कि हमें कर दै छंती देन सेकंड नंबर पॉइंट रे आपन लिखा अछि टू कनेक्ट प्रेस एनी की ऑन योर रिमोट कंट्रोल फॉर 10 सेकंड 10 सेकंड पय हमर रिमोट कंट्रोल को एनी बटन को हमर क्लिक करी रखिया पे पड़ियो रिमोट डिटेक्टेड ओके देन पळेसबा हमरो रिमोट डिटेक्टेड ओके देन ओके ऊपर क्लिक करिवे देन मेक योर स्मार्टफोन योर रिमोट Jio होम आपण इंस्टॉल करी मध्य आपण को रिमोट एटी व्यवहार कर परिवे सो हमें क्लिक ऑन कंटिन्यू करिवा HDMI रिजोल्यूशन नेक्स्ट आसीबो HDMI रिजोल्यूशन देन कंटिन्यू 1084 पिक्सेल हम करिवा 1084 पिक्सेल 60 Hz रिफ्रेश रेट ठीक अछि तो चीज बेटर फॉर द व्यूइंग पर्पस ऑटो रिजोल्यूशन भी आपण क्लिक करि परिबे कोनो इशू नाही सो ऑटो रिजोल्यूशन हम क्लिक कर दबा कीप चेंजेस देन कंटिन्यू ओके ऊपर क्लिक करंतु एवरीथिंग विल डन थ्रू द ओके नाउ ओके ऊपर क्लिक करिवे देन इंटरनेट कनेक्टेड देखि परछंदी इंटरनेट नेटवर्क इशू एठी किछ नाही नेटवर्क कनेक्ट हेछि कनेक्टेड अछि एक्टिव हेछि ऑल थिंग्स आर हियर सो ओके ऊपर क्लिक करंतु टू कंटिन्यू क्लिक ऑन ओके देन चेकिंग Jio STB सॉफ्टवेयर आपन स्क्रीन ले आपन देखि परिबे Jio STB सॉफ्टवेयर चेकिंग बोली गोटे मीन्स स्टेटस बार रन हबो सो देखिबा नेक्स्ट कोन होउची सो मु फर्स्ट टाइम पय भी कॉन्फ़िगर करूची एवं आपन से तो शेयर करूची सो बेटर वे एक्चुअली मु सब बेले कुए जहां आपन लर्न करूछंती आपन निश्चित रूपे अन्य मानक से शेयर करन देन अगेन ओके हमें प्रेस करबा सो देन लॉग इन टू योर अकाउंट आपन कर एठी पचारिबो सो लॉग इन टू योर अकाउंट मींस आपन जेउ नंबर दे के रजिस्ट्रेशन करथिबे सेही नंबर एठी आपन को दवा पय पड़िबो सो मु पॉज करिबे एवं से नंबर टी देबी देन क्लिक ऑन ओके करबा हमें नंबर टी एंटर कर साला पर देखो नंबर टी आपन कीपैड जरिया रे मध्य नंबर एंटर कर परिबे नंबर टी एंटर कर साला पर ओके ऊपर क्लिक कर देबे
देन ये ओटीपी वेरिफिकेशन आपको करने पड़ो आप रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर देवे देन गोटे ओटीपी आसो आप रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर को से ओटीपी टी एंटर करेंगे एंटर कर सारे ओके ऊपर क्लिक करदे सो ओटीपी टी आसी जाइए सो ओटीपी आम ये एंटर कर दीजिए देन प्रेसन ओके ओके कले आप सबमिट हो देन ओटीपी वेरिफिकेशन सक्सेसफुल बोली पड़े आसो क्लिक ऑन कंटिन्यू ओके ऊपर क्लिक करंतु देन प्राइवेसी पॉलिसी स्क्रॉल डाउन एरो जो अच्छी डाउन एरो मारे ये डाउन एरो टी मारे तल को जीव पूरा तल को जीवे देन ओके ऊपर क्लिक करेंगे देन वेलकम सेटअप जियो सेटअप कंप्लीट ये आपंकर नेटफ्लिक्स अच्छी लाइव टीवी अच्छी जियो स्टोर अच्छी सो जिते बड़े आपंकर कन्फिगरेशन सब कंप्लीट हो इंटरफेस आपंकर आसो आप डाउन की व्यवहार करी फॉर एग्जांपल आप गोटे सैंपल देखेबी अन्य जो कौन सर्विस आप यूज करेंगे धरा जाऊ जियो हॉटस्टार हो सोनी लिव हो किंबा अन्य जहाँ भी फीचर्स अच्छी जदि आप व्यवहार कर लॉगिन करने पड़ो सो बेटर हम मुझे आपको देखा जे आप केमी यूट्यूब चलाई पारे सो जिते बड़े आप अन्य ऑप्शन गुड़िक बाहर चाहते देन आपको ये होम की यूज करने पड़ो दिस होम की इज मोस्ट इंपोर्टेंट देखो तलू तलू जे जी आप यूट्यूब देखिपारे सो यूट्यूब पाखक आणिकी आप ओके प्रेस करदे यूट्यूब ऑन हो सो जदि आप यूट्यूब रे साइन इन करने चाहते तो साइन इन करेंगे बाय यूजिंग योर गेस्ट अकाउंट आप करेंगे ना आप ईमेल आईडी देके साइन इन करेंगे सो जहाँ भी वीडियो आप देखा चाहते क्लिक ऑन ओके नो इश्यू आप से वीडियो देखिपारे बट नाउ देयर इज नो साउंड ये साउंड नहीं साउंड व्यवस्था आम करवा देन आप सहित निश्चित शेयर करी सो नेक्स्ट हूँ दर्शक बंधु आपणकर साउंड सेक्शन साउंड आप जमी पूर्व कहली ये जो डिवाइस टी जियो जो सेटअप बॉक्स टी अच्छी से 3.5 mm जैक ऑप्शन नहीं सो दुईटी यूएसबी पोर्ट अच्छी सो आम कौन करवा यूएसबी टू 3.5 mm जैक जो कन्वर्टर अच्छी मुझे गोटे कन्वर्टर मगैली ऑनलाइन ले लिंक टू 300-350 भितर आसूजी यार प्राइस सो या आप कनेक्ट करेंगे ये आप माइक एंड हेडफोन जगह आपंकर हेडफोन जगह आप कौन करेंगे आप होम थिएटर पिन टी कनेक्ट करेंगे देखो होम थिएटर पिन टी ये आप कनेक्ट करेंगे हेडफोन जगह आपणकर होम थिएटर बा स्पीकर 3.5 mm जो कनेक्टर टी अच्छी तो कनेक्ट करेंगे यूएसबी इंसर्ट करेंगे देन किसी समय पाई आप अपेक्षा करेंगे आपणकर सेटअप बॉक्स टी कौन हम आप जो देखिए आप मॉनिटर रे आपणकर सेटअप बॉक्स टी रिस्टार्ट हम रिस्टार्ट है काम कर सेठी आपको सैंपल देखे दूसरी साउंड आसूची कि नहीं सो वी आर गोइंग टू यूट्यूब को जीवा देन प्ले करवा जेकोसी गोटे मूवी देन साउंड ऐसे आसूची आप देख शुणी पार्छ बहुत हुए देन ए साउंड बहुत शुणी पारे देन ए साउंड ऑप्शन आप अच्छी आप बढ़ाई पारे सो दर्शक बंधु दिस इज द कंप्लीट प्रोसेस आप केमी आपंकर जियो टीवी सेटअप बॉक्स कॉन्फ़िगर करेंगे जब वीडियो भल लगे लाइक करेंगे शेयर करेंगे और चैनल नुआ थे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे आज भी ये पुणी देखा एक नया एपिसोड जय हिंद वंदे उत्कल जननी।